ଦେଖ ଆଜି ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା ଦଶମ ଶ୍ରେଣୀର ଜ୍ୟୋମେଟ୍ରିର କିଛି ସର୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଆଉ ବିଷୟ ହେଉଛି ଜ୍ୟାମିତିରେ ସାଦୃଶ୍ୟ, ଯେଉଁଟାକି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଚାପ୍ଟର ଜ୍ୟାମିତିର ସେଇ ଚାପ୍ଟରର କିଛି ସର୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଡିସ୍କସନ୍ କରିବା। ଦେଖ ଏଇ ଯେଉଁ ଏକ ନମ୍ବର ଆନ୍ସର୍ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ମୁଁ ଟିକେ ଏମ୍ ସି କ୍ୟୁ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ରେ କେଉଁ ଚାପ୍ଟରରୁ ବା କେଉଁ ପାର୍ଟରୁ କେତେ ଆସେ ତା ବିଷୟରେ ଟିକେ କହୁଛି। ଦେଖ 50 ମାର୍କ ଏମ୍ ସି କ୍ୟୁ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଆସିବ, 50ରୁ 25 ମାର୍କ ଆସିବ ଆଲଜେବ୍ରାରୁ ଏବଂ ରେଷ୍ଟ 25 ମାର୍କ ଆସିବ ଜିଓମେଟ୍ରିରୁ। ଏଇ ଯେଉଁ 25 ମାର୍କ ଜିଓମେଟ୍ରିରୁ ଯେଉଁ ଆସିବ ସେ 25 ମାର୍କ ମଧ୍ୟରୁ 15ରୁ 20 ମାର୍କ, ପାଖାପାଖି 15ରୁ 20 ମାର୍କ ଆସିବ ଡିଡକ୍ସନ୍ ପାର୍ଟରୁ। ଦେଖ ଡିଡକ୍ସନ୍ ପାର୍ଟ ତୁମର କେଉଁ କେଉଁ ଚାପ୍ଟର କଭର କରୁଛି ନା ଜିଓମେଟ୍ରିର ଫାର୍ଷ୍ଟ ଚାପ୍ଟର, ସେକେଣ୍ଡ ଚାପ୍ଟର ଏବଂ ଥାର୍ଡ଼ ଚାପ୍ଟର। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଚାପ୍ଟର ଅଛି ଜ୍ୟାମିତିରେ ସାଦୃଶ୍ୟ, ସେକେଣ୍ଡ ଚାପ୍ଟର ଅଛି ବୃତ୍ତ ଏବଂ ଥାର୍ଡ଼ ଚାପ୍ଟର ଅଛି ବୃତ୍ତର ସ୍ପର୍ଶକ। ତେଣୁ ଏଇ ଫାର୍ଷ୍ଟ 3ଟି ଚାପ୍ଟରରେ ଯେଉଁ ଡିଡକ୍ସନ୍ ରହିଛି ସେ ଡିଡକ୍ସନ୍ ପାର୍ଟରୁ ପୁରା 15ରୁ 20 ମାର୍କ, 25 ଜ୍ୟାମିତିର 25ରୁ 15ରୁ 20 ମାର୍କ ପୁରା ଆସିବ ଏଇ ଡିଡକ୍ସନ୍ ପାର୍ଟରୁ। ତେଣୁ ଏଇ ଡିଡକ୍ସନ୍ ରିଲେଟେଡ଼୍ ଅର୍ଥାତ୍ ଏଇ ଫାର୍ଷ୍ଟ 3ଟା ଚାପ୍ଟରର ରିଲେଟେଡ଼୍ ଯେତିକି 1 ମାର୍କ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଅଛି ଏମ୍ ସି କ୍ୟୁ ଅଛି ସେଗୁଡ଼ିକୁ ଯଦି ତୁମେ ଠିକ୍ସେ ଶିଖିଯିବ ତାହେଲେ ଜିଓମେଟ୍ରିର ମୋର ଦେନ୍ 50% ମାନେ 60% ପାଖାପାଖି ମାର୍କ ତୁମେ ଆକ୍ୱାୟାର କରିପାରିବ, ରଖିପାରିବ। ତେଣୁ ଏଇ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଗୁଡ଼ିକୁ ଧ୍ୟାନ ଦେଇ ଶିଖିବା ଦରକାର। ତ ଏବେ ଆମେ କରିବା 1 ନମ୍ବରର ଆନ୍ସର୍। ଦେଖ 1 ନମ୍ବରରେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଅଛି, ଦତ୍ତ ଚିତ୍ରରେ ଥିବା ତ୍ରିଭୁଜ ପି କ୍ୟୁ ଆର୍ରେ ଏକ୍ସ ୱାଇ ସମାନ୍ତର ପି କ୍ୟୁ। ଦେଖ ଏଠି ଚିତ୍ର ଦେଖ, ପି କ୍ୟୁ ଆର୍ ତ୍ରିଭୁଜ, ଏଠି ଗୋଟେ ସରଳରେଖା ଅଙ୍କନ ହେଇଛି ଏକ୍ସ ୱାଇ ସରଳରେଖା ଯାହାକି ପି ଆର୍ ବାହୁକୁ ଏମ୍ ବିନ୍ଦୁରେ ଛେଦ କରିଛି ଏବଂ କ୍ୟୁ ଆର୍ ବାହୁକୁ ଏନ୍ ବିନ୍ଦୁରେ ଛେଦ କରିଛି ଏବଂ ଏକ୍ସ ୱାଇ ସମାନ୍ତର ପି କ୍ୟୁ। ପି ଏମ୍ ଇଜ୍ ଟୁ ପି ଆର୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 2:5। ଦେଖ ପି ଏମ୍ ଇଜ୍ ଟୁ ପି ଆର୍, ତାମାନେ ପି ଏମ୍ ଏବଂ ପି ଆର୍ ର ଅନୁପାତ 2:5 ଏବଂ କ୍ୟୁ ଏନ୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 4 ସେଣ୍ଟିମିଟର। ଯେଉଁ କ୍ୟୁ ଏନ୍ ରହିଛି ଏହାର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଏକଦମ ଡାଇରେକ୍ଟ ଦେଇଦେଇଛି 4 ସେଣ୍ଟିମିଟର, ହେଲେ ଏନ୍ ଆର୍ କେତେ, ଏଇ ଯେଉଁ ଏନ୍ ଆର୍ ରେଖାଖଣ୍ଡର ଦୈର୍ଘ୍ୟ କେତେ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିବା ପାଇଁ କହିଛି। ଦେଖ ଏଇଟା ଯେହେତୁ ଏମ୍ ସି କ୍ୟୁ କ୍ୱେଶ୍ଚେନ୍ ବା ସର୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚେନ୍, ଏହାର କେବଳ ଆନ୍ସର୍ ଦରକାର, ତେଣୁ ଆନ୍ସର୍କୁ କରିବା ପାଇଁ ଫୁଲ୍ ଡିଟେଲ୍ ପ୍ରୋସେସ୍ କିଛି ଆବଶ୍ୟକ ନାହିଁ। ତେଣୁ ଯେତେ ସର୍ଟରେ ଆନ୍ସର୍ କରିହେବ ସେ ସର୍ଟ ପ୍ରୋସେସ୍ଟା ମୁଁ ଏଠି କହୁଛି ଲକ୍ଷ୍ୟ କର, କିନ୍ତୁ ଆନ୍ସର୍ କଲାବେଳେ ଟିକେ ଚିତ୍ର କରିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। କିନ୍ତୁ ଯେତେବେଳେ ପରୀକ୍ଷାରେ ତୁମର କ୍ୱେଶ୍ଚେନ୍ରେ ଚିତ୍ର ଥିବ ସେତେବେଳେ ସେ ଚିତ୍ରରେ ଆମେ ପେନ୍ସିଲ୍ ୟୁଜ୍ କରିକି ମଧ୍ୟ ଗାରେଇକି କରିପାରିବା, କିନ୍ତୁ ଏଇଠି ମୁଁ ଚିତ୍ର କରିଦେଉଛି। ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ କରିବା ସମୟରେ ସବୁବେଳେ ତୁମେ ଚିତ୍ର ପ୍ରଥମେ ଅଙ୍କନ କରିବ, ଚିତ୍ର କରିଦେଲେ ଚିତ୍ରରୁ ଆନ୍ସର୍ କରିବାଟା ସୁବିଧା ହୁଏ ଏବଂ କ୍ୱେଶ୍ଚେନ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଭଲ ରୂପେ ବୁଝି ହୁଏ। ଦେଖ ତେଣୁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ମୁଁ ଆନ୍ସର୍ରେ ଚିତ୍ରଟା କରୁଛି। ଦେଖ ଦିଆହେଇଛି ତ୍ରିଭୁଜ ପି କ୍ୟୁ ଆର୍, ଲକ୍ଷ୍ୟ କର ଏମିତି ତ୍ରିଭୁଜ ପି କ୍ୟୁ ଆର୍, ଏଠି ପି, ଏଠି କ୍ୟୁ, ଏଇଠି ଆର୍ ଅଛି। ତାପରେ ଦେଖ ଏକ୍ସ ୱାଇ ସମାନ୍ତର ପି କ୍ୟୁ, ତେଣୁ ଏଠି ଏକ୍ସ ୱାଇ ସରଳରେଖା ଅଙ୍କନ କଲି ଏକ୍ସ ୱାଇ, ଏକ୍ସ ୱାଇ ପି ଆର୍କୁ ଏମ୍ ବିନ୍ଦୁରେ ଛେଦ କରୁଛି ଏବଂ କ୍ୟୁ ଆର୍କୁ ଏନ୍ ବିନ୍ଦୁରେ ଛେଦ କରୁଛି। ସେ କହିଲେ ଏକ୍ସ ୱାଇ ସମାନ୍ତର ପି କ୍ୟୁ, ଅର୍ଥାତ୍ ଏକ୍ସ ୱାଇ ସମାନ୍ତର ପି କ୍ୟୁ, ଏଇଟା ସମାନ୍ତର ପାଇଁ ଚିହ୍ନ ଦେଇଦେଲି, ତୀରଚିହ୍ନ ଏଠି ସିଙ୍ଗିଲ୍ ତୀରଚିହ୍ନ, ଏଠି ସିଙ୍ଗିଲ୍ ତୀରଚିହ୍ନ, ଅର୍ଥାତ୍ ଏକ୍ସ ୱାଇ ସମାନ୍ତର ପି କ୍ୟୁ। ତାପରେ ଦେଖ ଦିଆହେଇଛି ପି ଏମ୍ ଇଜ୍ ଟୁ ପି ଆର୍ 2:5, ଏଠି ଟିକେ ଲେଖିଦେବା ସେଇଟା ଯେ ପି ଏମ୍ ଇଜ୍ ଟୁ ପି ଆର୍ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 2:5, ଆଉ କ୍ୟୁ ଏନ୍ଟା 4 ସେଣ୍ଟିମିଟର। ଦେଖ କ୍ୟୁ ଏନ୍ ଏଇଟା ଏଇଟା ଦିଆହେଇଛି 4 ସେଣ୍ଟିମିଟର। ତାପରେ ଏନ୍ ଆର୍ କେତେ କାଢ଼ିବା ପାଇଁ କହିଛି, ଏନ୍ ଆର୍ କାଢ଼ିବା ପାଇଁ ପଡ଼ିବ। ଦେଖ ଏଠି ଆମେ ଉପାଦ୍ୟ 1ର କନସେପ୍ଟଟା ୟୁଜ୍ କରିବା। ଦେଖ ଉପାଦ୍ୟ 1ର କନସେପ୍ଟ କ'ଣ ଥିଲା, ଦେଖ ଉପାଦ୍ୟ 1ରେ କ'ଣ ଜାଣିଥିଲେ ଟିକେ ମୁଁ ଏଠି ଚିତ୍ର କରି କହିଦେଉଛି। ଦେଖ ଯଦି ତ୍ରିଭୁଜ ଏ ବି ସିରେ ବି ସି ସହ ସମାନ୍ତର ଏକ ସରଳରେଖା, ମନେକର ଏଇଟା ଏଲ୍ ସରଳରେଖା, ଏ ବିକୁ ଏକ୍ସ ବିନ୍ଦୁରେ ଏବଂ ଏସିକୁ ୱାଇ ବିନ୍ଦୁରେ ଛେଦ କରୁଛି, ବି ସି ସହ ଏଲ୍ ସମାନ୍ତର, ଏଲ୍ ସରଳରେଖାଟି ଏ ବିକୁ ଏକ୍ସ ବିନ୍ଦୁରେ ଏବଂ ଏସିକୁ ୱାଇ ବିନ୍ଦୁରେ ଛେଦ କଲେ ଏ ଏକ୍ସ ବାଇ ଏକ୍ସ ବି ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏ ୱାଇ ବାଇ ୱାଇ ସି ହୁଏ। ଏଇଟା ଉପାଦ୍ୟ 1ରେ ଆମେ ପଢ଼ିଥିଲେ ଏବଂ ଉପାଦ୍ୟର ଅନୁସିଦ୍ଧାନ୍ତ, ଉପାଦ୍ୟ 1ର ଯେଉଁ ଅନୁସିଦ୍ଧାନ୍ତ ଗୁଡ଼ିକ ଥିଲା ସେ ଅନୁସିଦ୍ଧାନ୍ତରୁ ଜାଣିଥିଲେ ଯେ ଏଇ ପାର୍ଟ ବିଭକ୍ତ ପୁରା ପାର୍ଟ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏହାର ଉପର ପାର୍ଟ ବିଭକ୍ତ ପୁରା ପାର୍ଟ, କିମ୍ବା ଏ ତଳ ପାର୍ଟ ବିଭକ୍ତ ପୁରା ପାର୍ଟ ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏ ତଳ ପାର୍ଟ ବିଭକ୍ତ ପୁରା ପାର୍ଟ। ତେଣୁ ଏପଟେ ଯେଉଁ ଅନୁସାରେ ନେଇଥିବା ସେପଟେ ସେଇ ଅନୁସାରେ ଅନୁପାତ ପକାଇବା, ଏ ଏକ୍ସ ବାଇ ଏ ବି ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ଏ ୱାଇ ବାଇ ଏ ସି କହିପାରିବା, ବା ଏକ୍ସ ବି ବାଇ ଏ ବି ଇଜ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ ୱାଇ ସି ବାଇ
एसी कहिबा तो सेमिति एठी जेहेतु पी क्यू सहित एक्स वाई समांतर दिया जाइछि देखो क्वेश्चन रे एक्स वाई समांतर पी की दिया जाइछि तेनु आमे एठी पकेइ परिबा देख एठी हमर दिया जाइछि कोन ना पीएम औ पीआर रो अनुपात दिहाइछि तेनु पीएम बाय पीआर को आमे एपटे का को अनुपात नै परिबा ना पीएम बाय पीआर अर्थात एपट छोट अंश विभक्त पूरा तेणु एपट छोट अंश विभक्त पूरा नहीं पार पीएम बै पी आर इज इक्वाल टू क्यूएन बै क्यू आर बोली लिखिपर देख मुझे लिखिदेटा से उपाद एक अनुसिद्धांत अनुजाई पीएम बै पी आर इज इक्वाल टू क्यूएन देख पीएम बै पी आर एपट छोट अंश विभक्त पूरा तेणु यहीपट जेहेतु यहीटा नवा तेणु क्यूएन बै क्यू आर QN by QR. देखो implies PM by PR आमको दिया है ची 2 by 5. 2 by 5 is equal to QN रो मूल्य देखो दिया जाए ची. QN रो मूल्य 4 cm बोली दिया है ची. मेरे चित्र रे भी लेके थिली. तो QN जगह रे 4 विभक्त QR. तो ये तो हम पाई परिवा QR into 2 QR into 2 is equal to 5 into 4. 5 into 4. बहुत रोगों ने कर दिली. 2 into QR is equal to 5 into 4. implies QR is equal to 5 into 4 by 2 ये जो दुई टा QR संगर गुणन है क्या छेटी बाई है गला दुई रे चार कटले दुई दुने चार बर्तन पांच दुने दस देखो QR पाइले दस किंतु आमो को काढ़ीबा पाई कोई ची कौन ना NR रो मूल्य काढ़ीबा पाई कोई ची देखो ये चित्र इट लक्ष्य करो जो NR रो मूल्य के थे वो ना पूरा QR फेरनो QN पूरा QR रो QN फेर दिले आज जो NR लिखिबा अतएव NR इज इक्वल टू क्यू आर माइनस क्यू एन देख क्यू आर आम पाइले दस माइनस क्यू एन दि जा चार दस माइनस चार इज इक्वल टू सिक्स सेंटीमीटर तेणु एनआर रूल्य पाईगले सिक्स सेंटीमीटर यहाँ हूँ आंसर देख ए दुई नंबर देख दुई नंबर क्वेश्चन अच्छी त्रिभुज ए बी सी ए डी ओ बी यथाक्रमे बी सी ओ एसी बाहु प्रति लंब ए डी ओ बी र छेद बिंदु पी हेले त्रिभुज एपीई क्यों त्रिभुज सह सदृश देख ये चित्र दि जाइए तेणु आंसर प्रथम चित्र निश्चित करवा चित्र कले क्वेश्चन बुझाक सुविधा एवं तापर आंसर करने को सुविधा हे देख त्रिभुज ए बी सी दि जाइए त्रिभुज ए बी सी देख त्रिभुज ए बी सी रे से कहला ए डी ओ बी यथाक्रमे बी सी ओ एसी प्रति लंब अर्थात ए डी बी सी प्रति लंब तेणु ए डी एठी अंकन होइछि ए डी लंब अंकन कली बी सी प्रति ए डी बी सी प्रति लंब एवं बी एसी प्रति लंब तेणु बी एटा एसी प्रति लंब देख एटी लंब चिन्ह मध्ये एठी देली बी एसी प्रति लंब देख तापर कौन ना ए डी ओ बी र छेद बिंदु पी ए डी बी ए डी एवं बी ए जो छेद बिंदु एटा ए बिंदुटा हला पी बिंदु हेले त्रिभुज एपीई क्यों त्रिभुज सह सदृश देख त्रिभुज एपीई एपीई एटा ए त्रिभुज जो एपीई क्यों त्रिभुज सह सदृश देख सदृश्यर आम तीनोटी उपवाद्य जानते गोटे कोको बा कोको को आ गोटे बा आउटे होची बाको बा देख बर्तमान त्रिभुज एपीई जो त्रिभुज एपीईटा क्यों त्रिभुज सह सदृश आम दर्शेवा देख त्रिभुज एपीई र इ कौनटा 90 डिग्री आउ एठी देख त्रिभुज जो रहा बीपीडी बीपीडी डी कौनटा मध्य 90 डिग्री तापर देख त्रिभुज एपीई र पी कोण एवं त्रिभुज बीपीडी र पी कोण मध्य समान काहेकि ना ये दुटा हूँ प्रतिपकोण तेणु देख ए त्रिभुजर दुईट कोण एवं ए त्रिभुजर दुईट कोण सहित समान है देख दुईटा कोण सहित समान है दुईटा त्रिभुज कोको सदृश अनुसार सदृश हेबो किंतु एठी गोटे भूल हो जाए कौन जो त्रिभुज एपी लिखी बर्तमान एपी जो सिक्वेन्स अच्छी अर्थात जो अर्डर में अच्छी शीर्ष गुड़िक जो क्रम अच्छी ठीक ए त्रिभुजर शीर्ष गुड़ी से ही क्रम लिखा पड़ो अनुरूप शीर्ष को अनुरूप शीर्ष पर लिखा पड़ो देख सिक्वेन्स केमी लिखा देख यो त्रिभुज यही त्रिभुजर ना एपीई देख ये एपीई प्रश्न देखिए त्रिभुज एपीई एपीई अच्छा ता सहित सदृश बर्तन जो कोको सदृश अनुसार सदृश हम यो त्रिभुज यही त्रिभुजा बीपीडी कहवा ना डीपीबी कहवा ना बीडीपी कहवा क्यों प्रकार ना कह लक्ष्य कर
যে এপিই যে দেইছি এপিই দেখো এটা ফাঁকা এই কোণটা ফাঁকা রাখিছি পিটারে গুটে গারা দেইছি এবং এই কোণটা 90 ডিগ্রি তো ফাঁকা সিঙ্গেল গারা 90 ডিগ্রি ঠিক সেই সিকোয়েন্সরে যে ফাঁকা সিঙ্গেল গারা 90 ডিগ্রি সেই সিকোয়েন্সরে এই ত্রিভুজর না দবা দেখো এই যে ত্রিভুজ এই ত্রিভুজর গুটে কোণ ফাঁকা আছে গুটে সিঙ্গেল গারা আছে গুটে 90 ডিগ্রি আছে তো ফাঁকা সিঙ্গেল গারা 90 ডিগ্রি ক্রমরে যদি না দবা তাহলে এই ত্রিভুজর না হেব বিপিডি APE যদি কোচন্তি তাহলে তার সাথে সদৃশ BPD তাহলে লিখবা ত্রিভুজ BPD দেখো এটা কোকো সদৃশ অনুসারে হেলা কিন্তু কোকো বলে লিখিয়া দরকার নাই কারণ এটা এক মারকে খালি আমার আনসার কাড়িয়া পাই আছে লক্ষ্য কর এই যে ত্রিভুজর যেউ কোণ গুড়িক এই ত্রিভুজর যেউ কোণ সহিত সমান সেই অনুসারে আমাকে না দবাও পড়িও তনে এটা কো AP যদি কোচন্তি এটা BPD কইবা যদি এই ত্রিভুজক আমি এইপি কইথান্তে তাহলে ফাঁকা 90 ডিগ্রি সিঙ্গেল গার হইথান্তা সেই অনুসারে ইয়ার না হইথান্তা ফাঁকা 90 ডিগ্রি সিঙ্গেল গার ফাঁকা 90 ডিগ্রি সিঙ্গেল গার এইপি হলে এটি ফাঁকা 90 ডিগ্রি সিঙ্গেল গার অর্থাৎ বিডিপি কইথান্তে তেন ত্রিভুজ এইপি সহিত বিডিপি সদৃশ হইথান্তা কিন্তু কোশ্চেনরে আমাকু পচারছি ত্রিভুজ এপি সহিত কে সদৃশ এপিই ফাঁকা গার 90 ডিগ্রি তো সেই অনুসারে না দেই দিলে ফাঁকা গার 90 ডিগ্রি বিপিডি তো আমার আনসার হচ্ছে এটা ত্রিভুজ বিপি BPD হেলা আনসার ত্রিভুজ বিপিডি হেউচি আনসার কাহিঁকি না ত্রিভুজ এপি সহিত ত্রিভুজ বিপিডি হি সদৃশ দুই নম্বর আনসার এইটা দেখ এবে করিবা তিন নম্বর দেখ তিন নম্বরে কোশ্চেন আছে ত্রিভুজ পি কিউ আর রে পি এক সমকোণ পি বিন্দুরু কিউ আর বাহু প্রতি অঙ্কিত লম্ব দ্বারা দত্ত ত্রিভুজটি কেতে জোড়া ভিন্ন সদৃশ ত্রিভুজরে পরিণত হুয়ে দেখ এমনি খালি কোশ্চেন পড়ে দেলে কিছু বুঝি পারিব না তেণু কোশ্চেন অনুসারে আমাকে চিত্র করিয়া পড়িও চিত্র কলে তাপরে আমি কোণ আনসার হব জানিপারিয়া দেখ কোশ্চেনরে অছি ত্রিভুজ পি কিউ আর রে পি সমকোণ অর্থাৎ গোটে সমকোণী ত্রিভুজ অঙ্কন করিয়া পাই পড়িব দেখ কোশ্চেনরে অছি ত্রিভুজ পি কিউ আর রে পি এক সমকোণ অর্থাৎ গোটিয়ে সমকোণী ত্রিভুজ অঙ্কন করিয়া পাই পড়িব এবং সে সমকোণী ত্রিভুজর পি কোণটা হব 90 ডিগ্রি দেখ মু গোটে সমকোণী ত্রিভুজ অঙ্কন করুছি এটা হলো সমকোণী ত্রিভুজ পি কোণ 90 ডিগ্রি তেমন এইঠি পি দেই দিলি এটা 90 ডিগ্রি তারপরে এটি কিউ এটি আর কিংবা এটি কিউ এটি আর দেলে চলিব মু এটি কিউ এটি আর দেই দিলি দেখ বর্তমান পি কিউ আর গোটিয়ে সমকোণী ত্রিভুজ যেউথিরে পি হেউচি সমকোণ বা 90 ডিগ্রি তারপরে দেখ পি বিন্দুরু কিউ আর বাহু প্রতি অঙ্কিত লম্ব দ্বারা ত্রিভুজটি কেতে জোড়া ভিন্ন সদৃশ ত্রিভুজরে পরিণত হেব তেণু পি বিন্দুরু কিউ আর বাহু প্রতি গোটে লম্ব অঙ্কন করিয়া পাই পড়িব দেখ এটা পি বিন্দু কিউ আর বাহু এটা পি বিন্দুরু কিউ আর বাহু প্রতি লম্ব অঙ্কন কলি আচ্ছা এ লম্বর পাদ বিন্দু এম হেউ এম লম্ব দ্বারা দত্ত ত্রিভুজটি কেতে জোড়া ভিন্ন সদৃশ ত্রিভুজরে পরিণত হুয়ে এইটি লক্ষ্য কর ত্রিভুজকে ভলসে দেখ এই যে ত্রিভুজ পি কিউ আর রে পি বিন্দুরু কিউ আর প্রতি পি এম লম্ব অঙ্কন করিবা দ্বারা এটি দুইটা ত্রিভুজ হেলা তেণু এটি মোট তিনোটি ত্রিভুজ হেলা দেখ গোটিয়ে এই ত্রিভুজ এই কিউ পি এম ত্রিভুজ আউ গোটে হেলা এম পি আর ত্রিভুজ আউ গোটে মূল ত্রিভুজ পি কিউ আর ত্রিভুজ তেণু এটা গোটে ত্রিভুজ এটা গোটে ত্রিভুজ এবং এটা মূল ত্রিভুজ তিনটা ত্রিভুজ অছি আচ্ছা সে তিনটা ত্রিভুজরু কিয়ে কাহা সহিত সদৃশ হবা আমি নির্ণয় করিবা এটি লক্ষ্য কর এই যে ত্রিভুজ পি কিউ আর রে পি কোণ 90 ডিগ্রি মনে কর এই কিউ কোণটা থিটা বলি কি মু ধরিলি যদি কিউ কোণ থিটা হুয়ে তাহলে আর হব 90 ডিগ্রি মাইনস থিটা কাহিঁকি না ত্রিভুজ পি কিউ আর রে পি কোণ 90 ডিগ্রি হেলে অবশিষ্ট কিউ কোণ এবং আর কোণ মিশিলে 90 ডিগ্রি হেব কাহিঁকি না গোটিয়ে ত্রিভুজর তিনোটি কোণর পরিমাণর সমষ্টি 180 ডিগ্রি দেখ পি কোণর পরিমাণ যদি 90 ডিগ্রি হয়ে যায় তাহলে কিউ কোণর পরিমাণ এবং আর কোণর পরিমাণ মিশিকি আউ রেস 90 ডিগ্রি হব কেন ইয়ে 90 হলে এ দুইটা মিশিলে 90 90 90 180 ত্রিভুজর তিন কোণর পরিমাণর সমষ্টি 180 ডিগ্রি দেখ কিউ কোণকু যদি থিটা ধরলি তাহলে কিউ আউ আর মিশিলে 90 ডিগ্রি মু বর্তমান কইলি তেণু আর হব কেতে না 90 ডিগ্রি মাইনস থিটা 90 ডিগ্রি মাইনস থিটা দেখ কিউ কোণর পরিমাণ এবং আর কোণর পরিমাণ মিশিলে 90 ডিগ্রি যদি কিউ কোণর পরিমাণকু থিটা ধরিলি তাহলে কিউ থিটা প্লাস মেজরমেন্ট আর ইজ ইকুয়াল টু 90 ডিগ্রি ইমপ্লাইজ মেজরমেন্ট আর ইজ ইকুয়াল টু 90 ডিগ্রি মাইনস থিটা তেণু আর কোণর পরিমাণ হেব 90 ডিগ্রি মাইনস থিটা দেখ তাপরে ঠিক সেমিতি ত্রিভুজ পি এম
क्यू ए जो त्रिभुज पीएमक्यू रे देखो एम कोण 90 डिग्री एम कोण 90 डिग्री हेले अवशिष्ट क्यू कोण एवं पी कोण मिसिले 90 डिग्री हेबो देखो त्रिभुज पीएमक्यू त्रिभुज रे एम कोण 90 डिग्री हेले क्यू कोण एवं पी कोण ए दिटा कोण मिसिले 90 डिग्री हेबो तें क्यू कोण को जेहेतु थीटा सेथरो धरिथिले से त्रिभुज पीक्यूआर बेले तें क्यू कोणटा थीटा हेले अवशिष्ट एई जो कोणटा रहिला त्रिभुज पीएमक्यू रो पी कोण एटा हेबो 90 डिग्री माइनस थीटा देखो ठीक समिति त्रिभुज पीएमआर रे देखो त्रिभुज पीएमआर रे एटा 90 डिग्री माइनस थीटा आर कोणटा हेले अबर्तन पी कोण हबो थीटा काहे की ना पीएमआर रो एम कोण 90 डिग्री एम कोण 90 डिग्री हेले बर्तन अवशिष्ट पी कोण एवं आर कोण ए दिटा मिसिले हबो 90 डिग्री तें गुटिए 90 डिग्री माइनस थीटा जदि हुए ताले एई कोणटा हबो थीटा सेमिति कहि पारिया किंबा एई लक्ष्य करै जो पूरा पी कोणटा हेउ 90 डिग्री पूरा पी 90 हेले गुटिए 90 माइनस थीटा हेले अवशिष्ट अन्यटी हबो थीटा तें वर्तमान एटा हला थीटा ये 90 डिग्री माइनस थीटा आउ एई कोणटा 90 डिग्री माइनस थीटा ए कोणटा थीटा देखो देखो ए जो तीनोटी त्रिभुज रहला ए त्रिभुज एवं ए पूरा त्रिभुज वर्तमान देखो एई त्रिभुज सहित एई त्रिभुज सदृश हबो केमिति हबो देखो वर्तमान एई जो त्रिभुज एई त्रिभुज रो नाम नै आउची पी एम क्यू देखो मु लिख देली त्रिभुज पी एम क्यू अच्छा पी एम क्यू सहित ए त्रिभुजटा सदृश हेबो एवं नाटा को सिक्वेंस रे आसीबो लक्ष्य करो देखो ए त्रिभुज रो ना को मु पी एम क्यू नै छी अर्थात 90 डिग्री माइनस थीटा तापर नै छी 90 डिग्री तापर नै छी थीटा लक्ष्य करो टिके मिट शॉर्ट रे लिखि दउ छी पी टा हेउ छी 90 डिग्री माइनस थीटा एम टा हेउ छी 90 डिग्री क्यू टा हेउ छी थीटा देखो पी हला 90 डिग्री माइनस थीटा एम 90 डिग्री एवं क्यू हला थीटा तो एई त्रिभुज रो सेही सिक्वेंस रे नबा 90 डिग्री माइनस थीटा तापर 90 डिग्री तापर थीटा नबा थीटा एटा देखो फर्स्ट 90 डिग्री माइनस थीटा एई त्रिभुज रो 90 डिग्री माइनस थीटा के आर तिमे लिखिबा त्रिभुज प्रथम शीर्ष आसला आर 90 डिग्री माइनस थीटा तापर अछि 90 डिग्री तें त्रिभुज एई त्रिभुज रे 90 डिग्री केउटा एटा एम टा एम शीर्षटा तें लिखले एम तापर थीटा थीटा केउटा पी तें त्रिभुज PMQ सह त्रिभुज RMP सदृश हैला देखो ए होची गुटे जोडा सदृश तापर देखो त्रिभुज PMQ सांगरे मध्य ए पूरा बड त्रिभुजटा मूल त्रिभुजटा सदृश हेबो देखो त्रिभुज PMQ र तीनटा कोण किए किए ना 90 डिग्री माइनस थीटा 90 डिग्री एवं थीटा देखो ए जो बड त्रिभुज र मध्य सेया रहिछि 90 डिग्री माइनस थीटा एटा पी कोणटा पूरा 90 डिग्री एवं एटा थीटा त सेही सिक्वेंस रे लिखिया पीएमक्यू फर्स्ट 90 डिग्री माइनस थीटा त त्रिभुज पीक्यूआर रो 90 डिग्री माइनस थीटा कोणटा हला आर त प्रथम लिखिया आर शीर्ष तापर 90 डिग्री 90 डिग्री होउची पी तापर थीटा थीटा हला क्यू त त्रिभुज पीएमक्यू सहित त्रिभुज आरपीक्यू मध्य सदृश हला तापर देखो एई त्रिभुज सहित मध्य ये बड़ त्रिभुजटा सदृश हेबो देखो ये छोटो दिटा त्रिभुज सदृश हेला प्रथमे एटी पाइले तापरे त्रिभुज एई ऊपर छोटो त्रिभुज सहित मूल त्रिभुजटा सदृश हेला तापरे जे तळ छोटो त्रिभुज सहित मूल त्रिभुजटा मध्य सदृश हेबो देखो त्रिभुज यारी नाटा मुने जाउची एरि जा नैथले आरएमपी से आरएमपी नेउची आरएमपी आर एम पी सदृश देखो आरएमपी सेही सिक्वेंस रे 90 डिग्री माइनस थीटा 90 डिग्री एवं थीटा तें ई बड़ त्रिभुज रो सेही सिक्वेंस रे नबा 90 डिग्री माइनस थीटा फास्ट नबा बड़ त्रिभुज पई तें 90 डिग्री माइनस थीटा होची आर शीर्ष तापर नबा 90 डिग्री देखो पी तापर थीटा अर्थात क्यू तें त्रिभुज आरएमपी सहित त्रिभुज आरपीक्यू सदृश हला देखो ए जो तीनोटी सदृश्य सदृश जोड़ा पाइले ए सब को सदृश अनुसार सदृश कली ए त्रिभुज तीन कोण सहित ए त्रिभुज तीन कोण समान तेणु दुटा त्रिभुज सदृश को सदृश अनुजाई ए त्रिभुज तीन कोण सहित ए त्रिभुज तीन कोण सदृश से भी सी को सदृश अनुजाई ए त्रिभुज तीन कोण ए त्रिभुज तीन कोण सहित समान तेणु से भी सी को सदृश अनुजाई देख तेणु आम एटी के जोड़ा सदृश त्रिभुज पाइले तीन जोड़ा सदृश त्रिभुज पाइले तेणु आंसर हूँ तीन जोड़ा ए गोटे जोड़ा एटा गोटे जोड़ा एटा गोटे जोड़ा तेणु आंसर है तीन जोड़ा क्वेश्चन था केते जोड़ा भिन्न सदृश त्रिभुज रे परिणत हुए तीन जोड़ा भिन्न सदृश त्रिभुज रे परिणत हुए एबे देखो करिबा चार नंबर देखो चार नंबर रे क्वेश्चन अछि त्रिभुज ए बी सी सदृश त्रिभुज डी ई एफ
AB is equal to 5 cm, BC 7 cm, CA 8 cm, DE 15 cm hele DF is equal to kete ebong EF is equal to kete arthat DF bahu au EF bahu ro darghya nirnay kariba dekho tribhuj ABC sadrusha tribhuj DEF deichi acha answer e first chitra kariba ebong dui ta sadrusha tribhuj ankan kariba dekho tribhuj ABC mane kor eta tribhuj ABC au tribhuj eta mane kor DEF eta DEF dekho tribhuj ABC सदृश त्रिभुज DEF लक्ष्य कर ABC DEF अर्थात A कोण सहित D कोणर परिमाण समान B कोण सहित E कोणर परिमाण समान C कोण सहित F कोणर परिमाण समान A कोण सहित D कोणर परिमाण समान B कोण सहित E कोणर परिमाण समान एवं C कोण सहित F कोणर परिमाण समान अच्छा से कोणर परिमाण समान हमर एठी किछि दरकार नाही काहे कि ना बाहुर मूल्य एठी काढ्या पई कहिछि देखो ए बी बी सी सी ए देछि अर्थात यार तीनटा बाहु देछि डी ई देछि ए त्रिभुजर गुटिए बाहु डी ई देछि आउ दीटा बाहु काढ्या पई कहिछि डी एफ काढ्या पई कहिछि एवं ई एफ र दर्घ्य काढ्या पई कहिछि देखो सीधा किछि दरकार नै डायरेक्ट एटा लिखिबा जे त्रिभुज ए बी सी सदृश त्रिभुज टी ई एफ देखो दुईटी त्रिभुज सदृश हेले सेमानकर अनुरूप बाहु मानकर अनुपात समान हुए देखो अनुरूप बाहु आमे चित्र को देखि जानि परिबा देखो ए कोण सहित डी कोण बी सहित ई सी सहित एफ समान त ए बी सहित अनुरूप हला डी बी सी रो अनुरूप बाहु हला ई एफ एवं ए सी रो अनुरूप बाहु हेउची डी एफ त एटा बाय एटा माने ए बी बाय डी इज इक्वल टू बी सी बाय ई एफ इज इक्वल टू ए सी बाय डी एफ हेबो कहना दीटा त्रिभुज सदृश अच्छी देख चित्र को न देखी एठू लेखिपर केमी ना यार प्रथम दुटा शीर्ष यार प्रथम दुटा शीर्ष ना देख ए बी बाय डी ए बी बाय डी इज इक्वल टू बी सी माने सेकेंड थर्ड बाय यार सेमती सेकेंड थर्ड ना ई एफ बी सी बाय ई एफ इज इक्वल टू सी ए बाय एफ डी बा ए सी बाय डी एफ मध्ये कही पार ए सी बाय डीएफ देखो ए सी माने फर्स्ट थर्ड बाय एटी सी फर्स्ट थर्ड नवा डीएफ एबे देखो मूल्य पकेबा जो जो मूल्य दैछि पके देबा एवं कोटा बाकी होछि ताको काढिबा देखो ए बी 5 दिहै छि त ए बी जार 5 पकेली बाय डी देखो डी बी दिहै छि डी 15 इज इक्वल टू बी सी बी सी दिहै छि 7 बाय ई एफ देखो ई एफ देइन ई एफ काढिया पय छि त ई एफ को से ई एफ लिखली इज इक्वल टू ए सी ए सी रो मूल्य देखो दिहै छि 8 सी ए जहा ए सी से 8 बाय डीएफ डीएफ काढ़िया पई कहि डीएफ मूल्य दिया जाए तेनाली से डीएफ रखिले देख ए फास्ट दुटा को धरले बर्तमान ईएफ बाहरी पड़ो फास्ट आउ थर्ड को धरले डीएफ बाहरी पड़ो तेणु फास्ट दुटा धरुची तेणु 5 बाय 15 इज इक्वल टू 7 बाय ईएफ इम्प्लाइज ईएफ इज इक्वल टू देख ईएफ इंटु 5 इज इक्वल टू 7 इंटु 15 हिथांता तापर ईएफ इज इक्वल टू 7 इंटु 15 बाय 5 हिथांता 7 इंटु 15 बाय 5 तो कोणा कोणी गुणी देली यार कोण रे जे अछि ता ग्रहण कर देले एई कोणटा भारी पड़ियो 5 3 15 वर्तमान 7 3 21 ईएफ रो मूल्य बाहला 21 तापर एवं देख फर्स्ट सेकंड धरि की ईएफ रो मूल्य काढले फर्स्ट थर्ड धरले डीएफ रो मूल्य बाहर काहे ना फर्स्ट सब दुटार मूल्य दिया दिखाई एवं 5 बाय 15 इज इक्वल टू 8 बाय डीएफ तो ये पाइपर आम इम्प्लाइज डीएफ इज इक्वल टू 15 इंटु 8 बाय 5 8 इंटु 15 बाय 5 5 3 15 बर्तमान 3 अष्टा 24 24 तेणु डीएफ बाहर 24 सेंटीमीटर ईएफ है 21 डीएफ है 24 आंसर है आंसर है आंसर देख ए पांच नंबर करवा देख पांच नंबर क्वेश्चन अच्छे दत्त चित्र ए बी सी कोणर समद्विखंडक बी एक्स देख यहाँ त्रिभुज ए बी सी त्रिभुजर ए बी सी कोण अर्थात ए बी कोणटा तार समद्विखंडक बी एक्स यहाँ समद्विखंडक ए कोण सहित ए कोण समान अच्छे ए बी 8 सेंटीमीटर देख ए बी टा 8 सेंटीमीटर बी सी 12 सेंटीमीटर हेले त्रिभुज ए बी एक्स क्षेत्रफल इज टू त्रिभुज सी बी एक्स क्षेत्रफल केते तमाने ए बी एक्स ए त्रिभुज एवं सी बी एक्स ए त्रिभुज ए दुटा त्रिभुजर क्षेत्रफल अनुपात केते काढ़ा पाई कहि देख आंसर रे फास्ट से चित्र को निजे थरे करिवो तेणु त्रिभुज बर्तमान ए बी सी अंकन कली ए बी सी त्रिभुज
ABC कोण रो समद्विखंड BX अर्थात एटा B कोण यार समद्विखंड को एटा BX दिहाई छि एई कोण सहित एई कोण रो परिमाण समान अछि आ कोण दिहाई छि ना AB 8 सेंटीमीटर देखै जे AB एटा 8 सेंटीमीटर दिहाई छि जी आ BC 12 सेंटीमीटर एटा BC बाहु एटा 12 सेंटीमीटर दिया जाय छि हेले त्रिभुज ABX रो क्षेत्रफल आ CBX रो क्षेत्रफल ए दुटा त्रिभुज रो क्षेत्रफल नो अनुपात काढिबा देखो उपपाद्य 3 अनुजाय में जानि छंती देखो उपपाद्य 3 टा कोण मिटि कोइ दउ छि उपपाद्य 3 हला त्रिभुज एबीसी रे ए कोणर समद्विखंडक बीसी को यदि एठी एक्स बिंदु रे छेद करे ताहेले समद्विखंडक एटा एक्स टा होची ए कोणर समद्विखंडक तबे एई दुईटी अंशर अनुपात एई दुईटी अंश जेउ जेउ बाहु को लागिची सेई अनुरूप बाहु मानकर अनुपात सहित समान हुए अर्थात bx विभक्त xc इज इक्वल टू ab विभक्त ac देखो ए त्रिभुज रो तीनटा बाहु अछि ab bc ac bc बाहुटा वर्तमान दुईटा अंश रे विभक्त हे जाय छि आउ बाहु दुईटा रही जाय छि केउ दुईटा बाहु ने ab बाहु ac बाहु त ए जो bc बाहु रो दुईटी अंश रो अनुपात bx by xc देखो प्रथमे bx नेली by xc नेली त bx सहित लागिची को बाहु ab त ab विभक्त xc सहित लागिची के ac त ab विभक्त ac हो अर्थात bx by xc इज इक्वल टू bx संगरे जो बाहु लागिची ताकु लबर रखिले अर्थात ab विभक्त xc xc सहित लागिची के ac तनु bx by xc इज इक्वल टू ab by ac किंबा यदि xc by bx नै थामते ताले हे थामता ac by ab xc बा cx by xb हेले ac by ab हे थामता मु प्रथम bx नै छि bx by xc इज इक्वल टू ab by ac देखो सही कांसेप्ट एठी प्रयोग करिबा देखो त्रिभुज abc रे वर्तमान b कोणर समद्विखंडक bx हेइ थिबारु ac भावटा दुई भाग हेइ जाइछि त ax विभक्त xc इज इक्वल टू हेबो ab विभक्त bc त वर्तमान ac भावटा दुई भाग हे गेला अनुपात तार नबा x ax विभक्त cx बा xc cx नै होजु किछ असुविधा नै ax विभक्त cx इज इक्वल टू ax सहित लागिछि ab ab विभक्त cx सहित लागिछि bc अच्छा एठी लक्ष्य कर जे इम्प्लाइज ax बाय cx इज इक्वल टू ab रो मूल्य दिया जाइछि 8 बाय bc bc रो मूल्य दिया जाइछि 12 8 बाय 12 तें देखो एटा कट कर देले 4 2 8 4 12 अर्थात 2 बाय 3 बाहला देखो ax बाय cx बाहला 2 बाय 3 किंतु क्वेश्चन हमर कोन दिया हिची ना त्रिभुज abx रो क्षेत्रफल एवं त्रिभुज cbx रो क्षेत्रफल रो अनुपात देखो ए जो त्रिभुज abx एवं cbx देखो ए त्रिभुज जो abx एवं ए त्रिभुज जो cbx रहिची ए दुईटी त्रिभुज रो भूमि जदि हमें धरिबा त्रिभुज abx पै ax एवं त्रिभुज cbx पै cx तबे ए दुईटी बाहु अर्थात दुईटी भूमि गोटिए सरल रेखा ऊपर अवस्थित एवं त्रिभुज abx रो शीर्ष b एवं त्रिभुज cbx रो शीर्ष मध्य b अर्थात ए दुईटी त्रिभुज रो शीर्ष एक अभिन्न देखो गुटे कांसेप्ट अछि जदि दुईटी त्रिभुज रो शीर्ष एक अभिन्न होई भूमि दुईटी गोटिए सरल रेखा रे अवस्थित होई थांती तेबे दुईटी त्रिभुज रो उच्चता समान हेबो अर्थात दुईटी त्रिभुज रो क्षेत्रफल रो अनुपात सेमानकर भूमि रो अनुपात सहित समान हेबो देखो एटी दीटा कांसेप्ट मु आउथर कहि दउ छी एठी टिके लक्ष्य कर मु आउ गोटे त्रिभुज कर के एठी कहि दउ छी देखो ए बी सी त्रिभुज एटा मन कर ए डी लक्ष्य कर त्रिभुज ए बी डी एवं त्रिभुज ए सी डी ए दीटा त्रिभुज रो भूमि बी डी एवं सी डी त्रिभुज ए बी डी रो भूमि बी डी त्रिभुज ए सी डी रो भूमि सी डी देखो ए दुईटी त्रिभुज रो भूमि दीटा एको भूमि गोटिए सरल रेखा ऊपर अवस्थित एटा बीसी सरल रेखा पर अवस्थित एवं ए दुईटी त्रिभुज रो शीर्ष द्वय एक अभिन्न अर्थात त्रिभुज ए बी डी रो शीर्ष ए त्रिभुज सी बी सी ए डी रो शीर्ष मध्य ए तेनु ए दुईटा त्रिभुज रो कोन कंडीशन पाइले ना दुईटी त्रिभुज रो भूमि द्वय गोटिए सरल रेखा ऊपर अवस्थित एवं दुईटी त्रिभुज रो शीर्ष एक अभिन्न तेनु ए दुईटी त्रिभुज रो उच्चता समान हेबो देखो एठी गुटे उच्चता टाणिले त्रिभुज एबीडी पई भी सेटा उच्चता त्रिभुज एडीसी पई मध्ये सेटा बहिष्ट उच्चता हेबो जदि एटा स्थूल कोण हेतिबो ताले सेटी बहिष्ट उच्चता हेबो
तेणु दुईट त्रिभुज जत उच्चता सामान हो जाए बर्तमान उच्चता सामान हो गला दुईट त्रिभुज उच्चता सामान हेले से क्षेत्रफल अनुपात से भूमि अनुपात सागे सामान हुए तेणु बर्तमान यही दुईटा त्रिभुज उच्चता सामान कारण ए दुईट त्रिभुज भूमि द्वय ए एक्स और सी एक्स गोटे सरलेखा एसी उपर अवस्थित एवं त्रिभुज द्वय शीर्ष बी एक अभिन्न तेणु दुईट त्रिभुज उच्चता समान तेणु दुईट त्रिभुज उच्चता समान हो गला माने से दुईट त्रिभुज क्षेत्रफल अनुपात कौन हम ना से भूमि अनुपात सागे सामान है तेणु देख त्रिभुज ए बी एक्स क्षेत्रफल बाई त्रिभुज सी बी एक्स क्षेत्रफल दुईट त्रिभुज क्षेत्रफल अनुपात बर्तमान से भूमि अनुपात सागे सामान हम अर्थात ए एक्स बै सी एक्स है देख ए एक्स बै सी एक्स आम अलरेडी पाई टू बै थ्री तुम्हें लिखिपर टू बै थ्री बा टू इच टू थ्री देख यहीटा ही आंसर कहीं यहीटा काढ़ापी से कही त्रिभुज ए बी एक्स क्षेत्रफल अनुपात त्रिभुज सी बी एक्स क्षेत्रफल आम त्रिभुज ए बी एक्स क्षेत्रफल आउ सी बी एक्स क्षेत्रफल अनुपात काढ़ दे टू इच टू थ्री तेनाली टू इच टू थ्री होन्सर।